चांदनी जी, हम आपके लिए शायरी लेकर के आए हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा। चांदनी जी, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं। चांदनी जी, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं। और मोहब्बत सिर्फ आपसे है चांदनी जी, किसी और से नहीं। और मोहब्बत सिर्फ आपसे है चांदनी जी, किसी और से नहीं। आई लव यू चांदनी जी, आई मिस यू चांदनी जी। चांदनी जी, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। थैंक यू चांदनी जी।